250 रुपये, 300 रुपये, 300 रुपये, 350 रुपये, 350 रुपये, 350 रुपये, 350 बोले 350 रुपये, 350 रुपये, 350 रुपये, 350 बोले 350 रुपये, 350 200 रुपये है क्या? 200 रुपये, 200 रुपये चक्र भाई बोलो 200 रुपये बोले नाक तो नाक आई तो बोलो 200 रुपये बोलो 250 रुपये, 250 रुपये, 250 रुपये, 250 रुपये, 250 रुपये करो आई तो 500 रुपये, 600 रुपये, 700 रुपये, 800 रुपये, 900 रुपये, 900 रुपये, 1000 रुपये, 1000 रुपये, 1000 बड़ा माने 1100 रुपये, 1100 रुपये, 1200 रुपये, 1200 रुपये, 1200 रुपये, 1200 रुपये, 1300 रुपये, 1300 रुपये, 1300 रुपये, 1300 रुपये, 1300 रुपये, बड़ा मान पे ये 1300 रुपये, 1300 रुपये, 1300 रुपये, 1300 रुपये, 1300 ये बोलो 1 2 3 4 5 5 में 5 3 में 3 बोलो 500 600 600 रुपये, 600 रुपये, 600 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये, बोलो 700 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये, संतोष बोलो 700 बोलो एक बोलो देखो 700 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये किसके 700 रुपये, 700 रुपये बोलूँगा 600 650 रुपये, 650 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये बनेगा 700 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये 1 2 3 4 5 लिखो 11 लिखो ले लाने आप 400 वो लोग पैसे बोले ना और समय की अरे हाथ लगाओ पैसे बोले बोले ना 400 500 रुपये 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 संतोष करो 500 रुपये 500 रुपये संतोष चलो ना 200 रुपये 200 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये बोलो 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये संतोष करो चलो 300 रुपये बोलो 300 400 रुपये वो मान लो रे बोलो 400 रुपये 400 रुपये अंदर की बोलो 400 रुपये 450 रुपये 450 रुपये 450 रुपये 450 मान लो रे 450 रुपये 450 बोलो ना 450 रुपये 450 वो क्या कुछ
ये उधर कहीं बात बोलो बोलो 300 रुपये 350 रुपये 400 रुपये 400 450 रुपये 450 रुपये 450 रुपये 450 रुपये 450 चल गया 450 रुपये 450 रुपये 450 रुपये एक मिनट देंगे तुम्हें करने दो बोलो 500 600 600 700 700 रुपये 800 रुपये 800 मालिक हमारे बोलो 800 रुपये 800 रुपये 800 बोलो 800 रुपये 800 अरे मन बोलो 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये बोलो 800 रुपये आधा रेट होता आधा रेट बोलो 800 रुपये बोलो 800 रुपये वो मतलब ना जाने आधे मुझे खर्चा है बोलो 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये करो 700 700 700 700 700 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 750 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये ये बोलो ये 4 देखो 2 मांगे तो 2 4 मांगे 4 बोलो 800 रुपये बढ़ाए बोलो 800 रुपये बोलो 800 रुपये बोलो 800 850 रुपये 850 900 रुपये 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 आती बोलो तुम बोलो आप बोलो जी बोलो बोलो 800 रुपये बोलो 800 रुपये बोलो 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये भाई 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये आइए बोलो चालत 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 बोलो 1000 रुपये बोलो 1000 रुपये बोलो 1100 1200 रुपये 1300 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये ये माल छोड़ते गए दुकान में बाकी होते चलते 1500 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये ये बड़ी बोलो 1500 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये बोलो 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये चल गया 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 कौन बोले तो बोले क्या 600 कर पापा 700 रुपये 600 कर 1 2 3 बोलो 200 300 400 500 600 700 700 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 800 900 1000 1100 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1100 रुपये 1100 रुपये 1100 रुपये 1100 रुपये बोलो 500 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये बोलो 700 रुपये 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 बोलो 600 700 700 700 700 700 रुपये 700 रुपये ये बड़ा माल बोलो 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये बोलो 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये
1500 रुपये 1500 रुपये 1600 रुपये 1600 रुपये 1600 बराबर 1700 रुपये 1800 रुपये 1800 रुपये 1800 रुपये 1800 रुपये 1800 1900 रुपये 1900 2000 रुपये 2000 रुपये 2000 रुपये माल आया सा 2000 रुपये 2000 रुपये 2100 रुपये 2100 रुपये 2100 रुपये 2100 रुपये 2100 रुपये 2000 लगाओ 2000 लगाओ नाम क्या बोलो राहुल साहब रावत साहब मनपुरी बागवान 2001 में 2000 2100 2200 2300 2400 2500 2500 रुपये 2500 मशाक एक के दो बोलो बोलो एक में तो एक के दो मैं बोलो क्या बोलो हाँ बोलो बोलो 1500 रुपये बोलो 1600 1700 1800 1900 2000 2100 2200 2300 2300 रुपये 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 2000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1100 1200 1300 1400 1500 1600 1700 रुपये 1800 रुपये 1800 रुपये 1800 रुपये ನಿಂದಿರಿ ಏನ ಹೋಗಿಲ್ಲ 1800 रुपये 1900 रुपये 1900 रुपये 1900 रुपये 2000 रुपये 2000 रुपये 2000 रुपये 2000 रुपये 2000 एक दो तीन का पूछो आगे तो बोलो 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 बोलो 500 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 700 रुपये